हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका वीवो फ़ोन है तो वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में आपके फ़ोन में जो फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम है, उस साउंड प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और साथ में जो आपका फ़ोन का स्पीकर है सही से काम नहीं कर रहा तो स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को भी आप कैसे सॉल्व कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के जो आइकन्स हैं हमारे फ़ोन में कुछ इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाला आइकन्स ओपन आएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना है, क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन आएगी। तो सबसे पहले जो आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कैसे करेंगे। जो फ़ोन का साउंड है सही से काम नहीं कर रहा है तो उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स को ओपन करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स हमारे फ़ोन में ओपन हो जाएगी। तो जो हमारे फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम है तो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। तो सिंपली सेटिंग शो हो रही है, तो आपको यहाँ से जानना होगा। जैसे आपके फ़ोन में साउंड वगैरह सही से काम नहीं कर रहा है, कभी साउंड आपके फ़ोन में आता है और सही नहीं आता है, तो उसको जैसे डू नॉट डिस्टर्ब आपके फ़ोन में ऑन हो रखा है तो आपको इसको ऑफ़ कर देना है। जब आप डू नॉट डिस्टर्ब को ऑफ़ कर दोगे तो जो हमारा कॉलिंग्स मैसेज साउंड्स वगैरह है हमारे फ़ोन में शो हो जाएगा और जो साउंड प्रॉब्लम होती है हमारे फ़ोन में सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और साथ में फिर भी अगर आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम नहीं हो रही है, स्पीकर सही से काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ से भी स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सिंपली आपको सेटिंग्स पे जाना है, फिर बैक करके आपको इस पे जाना है और यहाँ से पावर ऑप्शंस को ओपन करके फ़ोन को यहाँ से रिस्टार्ट कर देना है। जब आप फ़ोन को रिस्टार्ट कर देते हैं तो जो हमारी स्पीकर की प्रॉब्लम है मतलब ठीक हो जाएगी। फ़ोन को रिस्टार्ट करते हैं, बस आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। जब आप फ़ोन को थोड़ी देर इंतज़ार कर लेते हैं तो जो हमारा फ़ोन है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। इस तरह की ऑन हो चुका है तो जो भी स्पीकर प्रॉब्लम है हमारे फ़ोन में वो भी ठीक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं हमारे फ़ोन थोड़ी देर में ओपन होने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा फ़ोन की जो सेटिंग्स है ओपन हो चुकी है और जो भी हमारी स्पीकर प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो चुकी होगी, क्योंकि हमने स्पीकर को प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया और फ़ोन को रिस्टार्ट कर दिया। तो जो हमारे स्पीकर वगैरह में वॉइस वगैरह आने लगेगी। तो इस तरीके से आप स्पीकर टेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से स्पीकर की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक